गाड़ी को ऊपर करना पड़ेगा। The 27 Lions Gold Awards was held in Mumbai with film stars Bobby Deol, Eli Avram, Divya Kumar Khosla, Krishna Shroff, Zoya Hussain and many more. Well, the governor of Maharashtra was present to give away the awards, and it was a terrific night with a glamorous look to the entire, to the 27th Lions Gold Awards. Sincerely apologize. Can you be even daddy? Everything is very comfortable, very easy. Corona was just a lesson to us. We have learned the family values, became more close to each other. And now after such a long time, one physical meeting with the film industry, television industry, OTT, general category, and our Sindhi community, the Lions Club of Mumbai, Seoul, and Vishwa Sindhi Seva Sangam. And this is 27th Lions Gold Award. We thought that maybe this year we'll not be able to do it, but thanks to our honorable governor who has allowed us to be organized here itself, maybe limited people. And especially I can never forget the great help from Nishant Bhuse, Kiran Jain and Parul Chawla, who always been from last 20 years helping us to organize such kind of the programs. Thank you so much. So you always bring some innovation to the award. Every year the Lions Gold Award has been growing. You have immensely contributed yourself. Aapne itni mehnat kari hai ek award ko is level pe lane ke liye ki aaj ab Rajbhavan mein kar rahe hain. To kitne challenges rahe itne saal aapki jo mehnat rahi hai? I think so. Being a positive, you should never feel any challenge. Anything is there, you can achieve it. बैठे हुए पानी में और रुके हुए तालाब में यही तो फर्क है. We are rivers, so let's keep moving and continue the things in a positive manner. कुमार शानू, बॉबी देओल, अनुराधा जी, कितने सब लोग क्या रिस्पांस रहा? I mean, difficult time है, travel करना, फिर भी रिस्पांस बहुत अच्छा रहा. It's a good turnout. We are really honored. I mean, they are just gracing the occasion today. For the such cause, they are the warriors, they are the entertainer, they are the working like in corona time and motivating the people like to be happy and positive, and that's enough for us. I think so. The great message will be given by today our honorable governor of Maharashtra, and even we have a Indresh Kumar ji, the RSS Pracharak, also with us today. The army families ko bhi aap support kar rahe hain, this, you know, this is the line Dr. Ashok Chopra awards. We started near about 6 years back. Every year we adopt 5 families, those jawans who have sacrificed their life on the border, their better halves, 1 lakh rupees check each, trophy, medal, and we offer our services for the education, medical. Even if they need the work somewhere, we are trying to assist them, and wherever they need us, we will answer there. So, aane wale dino mein, sir, aur hum kis tarah se dekhenge ki aap kuch planning hogi aur kitna different hoga? दुआ करिए कि कोविड हमें छोड़ दे तो हम नेक्स्ट ईयर फिर वापस कहीं ना कहीं अंधेरी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में या बांद्रा कॉम्प्लेक्स में पहुंच जाएंगे और बड़ी लेवल पे करेंगे. ग्रेट, थैंक यू सो मच एवरीवन, थैंक यू सो मच. It's very, very special. At first, you know, the 27th Lions Gold Awards, and I must say that I think it's a big day for me, especially.
the very, very reputed and the utmost prestigious award, and I'm the recipient. It's very special. And Parul, coming from you, the compliment means a lot. So my humble thanks to Lion Dr. Raju Manwani ji. It's going to be definitely a bigger responsibility for me to really be the best, supreme best at every event now since I've been the recipient of this prestigious award. At the same time, I can't think there can be anything better than this wondrous place that's the Raj Bhavan at the Governor's House. And by the hands of Honorable Governor of Maharashtra, Shri Bhagat Singh Koshyari, along with our living legend, our veteran, again, our Honorable Indresh Kumarji, I think this kind of combination has never happened before. So I think it's the best moment for me, and I'm truly excited and thrilled, at the same time humbled and blessed. And with all gratitude, I accept this award. Thank you so much. Congratulations. Thank you. 27 ninth gold award winner hai for the best entrepreneur EK traders ke liye. Kya kehna chahiye? Namaskar. Aaj 27th Lions Gold Awards Raj Bhavan mein ho raha hai. Aap kya wishes dena chahenge? Kya kehna chahenge is initiative ke liye jisme army families ko bhi support kiya ja raha hai? 27th occasion, Lion Club और विश्व सिंधी सेवा संगम द्वारा कलाकारों को उनकी उत्कृष्टता के लिए सम्मानित करना और उससे भी अधिक पांच परिवार जिनके युवाओं ने देश की रक्षा के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया उनका भी सम्मान किया जाएगा। मैं इस समय एक अपील करूंगा, पिछले सैकड़ों वर्षों में लाखों और करोड़ों के ऐसे बलिदान हुए हैं, इन बलिदानों के लिए प्रथम श्रद्धांजलि यही है और आदर भी यही है कि आओ प्रतिदिन इनको एक दीप जलाकर नमन करें ताकि यह पीढ़ी दर पीढ़ी सदैव स्मरणीय रहें और इनके बलिदान से ही हमारा सम्मान भी है, विकास भी है, शिक्षा भी है, रोजगार भी है और स्वतंत्रता भी है। नेताजी ने इसके लिए कहा था, आज़ादी चाहिए तो रक्त देना पड़ेगा। तिलक ने कहा था, स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। मुझे ये लगता है रानी झांसी ने कहा था, तिरंगे मारो, देश बचाओ, आज़ादी लाओ। तो इन सब महान बलिदानी परंपराओं को हम आज के दिन अपना प्रणाम सैल्यूट करते हैं और इस विश्वास के साथ कि एक एक जन की और एक एक इंच की रक्षा करने के लिए इन बलिदानियों को शत शत नमन है, शत शत नमन है। जितना भी अभिनंदन किया जाए और जितना भी सम्मान किया जाए वह थोड़ा था, थोड़ा है और थोड़ा रहेगा। यह देश के 130 करोड़ लोगों की प्राण वायु हैं, इनको पुनः पुनः शत शत नमन। आदरणीय इंद्रेश कुमार जी, जो कि बैकबोन है हमारे जम्मू कश्मीर और लेह लद्दाख को यूनाइटेड टेरिटरी बनाने में, इन्होंने अपने करीब करीब 20 से 25 साल वहाँ बलिदान दिया है। वी सेल्यूट द एन ऑनर लाइक द ग्रेट ऑनरेबल इंद्रेश कुमार जी आज हमारे साथ हैं और इनके हाथों से उनका सम्मान होगा। आई एम वेरी थैंकफुल टू हिम सर। थैंक यू सो मच सर। सारे मीडिया को भी मेरी बहुत शुभकामनाएं, बहुत बधाई। थैंक यू सर। कुमार सानू सर, थैंक यू। मैं बहुत खुश हूं और मैं बहुत ही क्या बोलें, तहे दिल से लायंस क्लब जो है ये आज से नहीं है, बहुत साल पुराना है और कब से चले आ रहा है। मेरे को पहले भी एक बार
मुलाकात हुआ था, ख़ास करके राजू मनमनी जी है जो हमारे फिल्म फिटर्निटी से ही है एंड वो है यहाँ पे, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। थैंक्स टू द लायंस गोल्ड अवार्ड जो दे रहे हैं उन लोगों को, मैं बहुत आभारी हूँ कि मुझे उसके लिए चुना गया। एंड बस ये एक हौसला होता है, हमें हौसला बढ़ाने के लिए वंस अगेन थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। एक्चुअली कुछ लोगों के बारे में सिर्फ सुनते हैं, जब उनसे रिश्ते बनते हैं तो कैसा फील होता है, आपकी दूरियां मिट जाती हैं। तो आज गोल्ड अवार्ड से इतने साल हम दूर रहे, चलो इश्क पर जोर नहीं तो थैंक यू है। हम सबको बहुत बहुत हम धन्यवाद करते हैं अपने को आर्टिस्ट को कि हमारे प्रोड्यूसर, हमारे प्रोडक्शन हाउस और हमारे शो की वजह से गोल्ड अवार्ड के करीब आए हम लोग। इट्स अ ग्रेट फीलिंग टू एक्चुअली यू नो गेट एन अपॉर्चुनिटी टू बी हियर, यू नो, फॉर द कैरेक्टर दैट यू हैव गिवन योर ब्लड एंड स्वेट। आई एम रियली हैप्पी दैट वी गॉट दिस अपॉर्चुनिटी, आई शो गॉट दिस अपॉर्चुनिटी, सो आई एम रियली ग्लैड एंड हैप्पी एट द सेम टाइम। Yeah, we are really grateful that hum log itna fans ka itna pyar mila that we are getting in four categories we are getting awards. Yeah. And itne acche cause ke liye hai Lions Gold Award. They are like adopting families of Indian officers. To bahut acha kaam hai, bahut reputed award function hai. So we are getting a part of it. So we are grateful. Yeah. Thank you. Thank you so much. Thank you. Correct. So overall, obviously, and I think everyone's gone through a tough 18 months, correct? And coming back and now seeing some of these more happy sort of moments happening, award ceremonies happening, it's great to sort of see people around and sort of be back at these events. And I think it's great the way Lions Club is touching sort of so many people. पहला लेडीज फर्स्ट, पारुल जी आपने कहा मुझे एज ए बेस्ट फिलेंथ्रोफिस्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया जा रहा है, ये मुझे भी नहीं पता था। आई एम बीइंग ऑनेस्ट विथ यू, आई हैड नो क्लू अबाउट इट। इफ इट इज़ हैपनिंग, आई एम ग्रेटफुल टू लायंस राजू भैया हु हैज थॉट अबाउट इट टू टेक दिस कॉमन मैन फॉरवर्ड ऑन सच अ प्लेटफॉर्म, ग्रेटफुल टू हिम। कमिंग बैक टू द क्वेश्चन द जेंटलमैन हैड, सी कोविड has really been disastrous, hum sab is kharab daur se guzre hain, and such moments today is an acknowledgement of the efforts one puts in to overcome these problems what each one of us has faced during this pandemic. Aaj ye mahamari ka daur kafi kuch logon ko sikha ke ja raha hai, हमने सब ने कुछ सीखा है, मैं भी कुछ सीख ही रहा हूँ, अभी भी सीख रहा हूँ। इट्स द कोर रियलिटी ऑफ लाइफ दैट वी हैव टू नाउ बिलीव इन कि जीवन एक है आपका, और ज़िंदगी में आपकी सांसें बंद हो उसके पहले कुछ कर गुजरो। प्लीज़ लेट्स नॉट वेट फॉर टुमारो, लेट्स डू इट टुडे, देयर इज़ नो टुमारो फॉर एनीबडी एट ऑल। दैट्स व्हाट वी ऑल हैव टू बिलीव इन एंड टेक थिंग्स फॉरवर्ड इन द राइट मैनर। See, God has been kind.
we have been associated to the army, the navy, the fire department, the police department, and all the men in uniform. आज इस मंच पे राजभवन में पहली बार ऐसा कुछ हम कोशिश कर रहे हैं टू डू समथिंग फॉर दीज आर्म फोर्सेस. आप जितना चाहे कर लो अपने वतन में, उतना ही कम है. ये ज़िंदगी जो एक हमारे पास है वो भी कम पड़ जाएगी टू कंप्लीट द एक्टिविटीज वट एवर यू कैन डू. थैंक यू सो मच. थैंक्स. विधि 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 हट विधि हट विधि. आप लोगों को थोड़ा पीछे पीछे आना है. चुप डाला ना शुरू करना है. Such a beautiful feeling. Well, the most मैं आपसे और संगीता जी दोनों से कहूंगी to please present it to both of them. Can we please? Can we? माननीय गवर्नर, अब प्रदूषण चल रहा है और गणपति बाबा के दिन आ रहे हैं, तो सारी ड्रेसेस एक साथ हो रही है. ये छोटा सा टोकन ऑफ लव हमारे लता जी दुबई से आए हैं. बहुत प्यार से ये तोहफा लाए हैं. मुस्कुराते बहुत बहुत खास है जो आज मंच पर है, हमें देखने का मौका मिल रहा है. 27th लायंस बोर्ड अवार्ड 27 साल से जो लायंस क्लब ऑफ सोल मुंबई ने ये शुरू किया. 6 साल पहले हम लोगों ने लायन डॉक्टर कर्नल अशोक चोपड़ा जो हमारे क्लब के बहुत अच्छे मेंबर थे, अडॉप्ट करना शुरू किया. हर फैमिली पे एक चेक, ट्रॉफी, मेडल, और अगर इनके घर में कोई भी एजुकेशन का, मेडिकल का, या सर्विस या नौकरी के लिए वी लाइन्स आर ऑलवेज देयर. अगर हमें कोई ऐसी, कर्नल साहब मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, कर्नल चौहान साहब का भी मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि हर साल हमें ये अपॉर्चुनिटी देते हैं कि हम आदि फैमिलीज को सर्व कर पाते हैं. गवर्नर सर, नॉट ओनली यू, आपके साथ साथ चाहे अनिल जी हैं, चाहे आपके पूरे स्टाफ हैं, कभी हमें फील नहीं होने देते हैं कि हम राजभवन में या अपने घर में हैं. इसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद. सुहागा कि कल हमारे आदरणीय हितेश भाई साहब भी वहाँ पे पहुँच गए और आज मौका मिला कि दोनों दोस्तों को हम लोगों ने साथ में बिठाया है. आज बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ. मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, सबसे पहले हम आर्मी फैमिलीज को पूरा डेडिकेशन और उनको अवार्ड देंगे. विल प्रे फॉर देम. देशों की हिम्मत लेकर के आज जो ऑर्डर के ऊपर उन्होंने अपनी लाइफ सेक्रीफाई की है. गवर्नर सर, लेह लद्दाख में इंद्रेश भाई साहब जब हम लोग लेह लद्दाख के बीच में गए थे, कई फैमिलियों को जाकर के वो 1, 2, 3, 4 लाख रुपए की फैमिली को देकर के वहाँ पे भी इंद्रेश भाई साहब ने उनको संबोधन किया लेह लद्दाख में भी. और ये प्रोग्राम हम यहाँ भी कंटिन्यू करते रहेंगे. कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट ईयर अगर कर्नल साहब के अलावा 5 ही जगह पर 10 फैमिली भी देखेंगे तो वी विल टेक दैट सर. थैंक यू सो मच फॉर दिस. बहुत बहुत शुक्रिया सर. मास्क निकाल के आ सकते हैं. ये हम सब के लिए लाइफ रिमेम्बरिंग मोमेंट है, तो आप मास्क निकाल के आ सकते हैं. मैम, हम बच्चों की शादी और ऑफ कोर्स इन्हें जो भी ज़रूरत हो नौकरी की, वो सब देखभाल इन फैमिलीज की हमारी ऑर्गेनाइजेशन करती है. तो मैं जो पल्मोनरी एडिमा हाई एल्टीट्यूड, जो हाई एल्टीट्यूड में रहने से होती है, तो हमें बहुत गर्व है मैम आप पर और आपकी पूरी फैमिली पर. बट 17 साल इन्होंने सर्विस दी, बिकॉज ये हमेशा हमारे दिलों में भी जिंदा रहती है और हमेशा जिंदा रहेंगे, बिकॉज इन्हीं की वजह से आज हमारा भारत देश जो भी है इन्हीं की वजह के है. हम इनवाइट करना चाहेंगे सुप्रिया मंगला कुटेकर जी और संगीता मैम. हम आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे टू काइंडली प्रेजेंट द चेक. आ जाइए संगीता मैम प्लीज. हम प्लीज इनवाइट करना चाहेंगे सुप्रिया मकरन को देखकर फैमिली देती है तो प्लीज.
गौरव मित्तल जी, मैं अपनी साहब से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी हमारे साथ यहाँ पर जो ये टॉयज एंड द चेयर, मैं मंच पर प्लीज इनवाइट करना चाहूंगी आदरणीय सुनीता प्रकाश हड़के मैम, प्लीज आपको हम इनवाइट करना चाहेंगे। आपके घर में सभी बहुत ब्रेव हैं और आप भी बहुत शक्ति रखती हैं तो हो जाता है कि आप सुन के वैसे इनका गाना था बहुत खूबसूरत, तेरी अदाओं पे मरता हूँ तुझे मैं लव करता हूँ, मैं उनसे कहना चाहूंगी आपको हम बेहद लव करते हैं, इतना चाहते हैं
our friends from the media, whatever we are, Navy or Air Force, or ki families ke liye, bahut bahut badhai ho. Presenting India's best real estate, Nitalji. Congratulations to you, Gaurav Nitalji. If it's warm, hai, this time we have a lot of time, we have a lot of time, and we have a lot of time. Actually, we have a lot of time, Zoom pe. So please, aap taaliyan bajaiye, because this is a beautiful moment. Right from exports and labor farm, chahe spices or fruits or presenting this award up the traders. Nadi Makhtar ji, bahut bahut badhai ho aapko. Congratulations to Ajay Arota ji. Congratulations. Ji, congratulations to you. My saath mein Ajay Arota ji badhai ho aapko. The line's best, Nishan Bhuse ji. Nishan ji, we are truly, truly delighted to have you here with us. Alok Lalata ji or Nishant Kumse ji to Alliance Best Online Entertainment Award jeete hain. Hamare PR world mein bhi rule karte hain aap aur aaj to pink mein matlab aapko wahan sab competition milne wale hain. Inka kaam hi waise baat karta hai dost. Bahut alag tarike ka jo monetary work tha, monetary work bahut alag tarike ka tha. Aur Aru ji aaj main aapko pehli baar dekh rahi hoon. Ladies and gentlemen, may we please invite our regional media journalist, Joji Airlines Best Regional Media Journalist, yes, sir, Kiran Jain ji. Kiran Jain ji, congratulations. Doston, ye award ja raha hai to the pride of Sindhi community. Aur wo hamare saath hain, VSSS 70 countries mein hain, Shri Gopal Sajnani ji. Aapka kai dar se swagat hai, Sajnani sir. Shri Gopal Sajnani. Okay, start. Okay. Yes, yes. I'm extremely happy to be receiving this 27th Lions Gold Award, and I feel very, very privileged because Lions has been doing some phenomenal work. And jitna unhone how they have covered all the fields and especially what they are doing for the armed forces and ke family ke liye, I really applaud them, and it's a great honor, and thank you for inviting me here for this prestigious award. Thanks. Thank you so much. Thanks. Thank you. Thank you so much. Thank you. I would like to thank Dr. Raju. Excuse me. Sorry, I can't get the name. Congratulations, 27th Lions Gold Award. What do you say about? Thank you so much. First off, I would like to thank Dr. Manwani. You know, I always say fitness has given me an identity away from what everyone expected me to do or be. I especially want to thank my brother Tiger for being my biggest motivator, my biggest encourager. Sorry, you guys. Tell me, no? So then I can do it. Sorry. No, I'm like, they're speaking in the middle, so I'm confused. We'll start over, it's fine. First off, I want to thank Dr. Manwani. You know, this is a great honor, a very special honor. I always say fitness has given me an identity away from what everyone expected me to be or expected me to do, you know. And I especially want to thank my brother Tiger for being my biggest motivator and my biggest encourager. You know, it's a blessing to be able to do what I love every single day. So yeah, all I want to say is thank you. I'm forever grateful, and I hope everyone has a great evening. Thank you so much. Thank you. Thank you. Shukriya. हाँ जी. आप जानते हैं कि कितना प्यार दिया लोगों ने. तो 27th Lions Award है. कुछ कहना चाहेंगे आज के. वैसे 27 मेरा lucky number है क्योंकि मेरा जन्मदिन भी 27 जनवरी को है. तो मैं बहुत खुश हूँ कि 27th
लायंस अवार्ड गोल्ड अवार्ड के दिन मुझे अवार्ड मिला है और डॉक्टर मनवानी ने ये सब किया है तो आई एम वेरी ग्रेटफुल फॉर दैट। एंड आज बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा इतने सारे लोगों को अवार्ड मिलते देखते हुए, क्योंकि आर्मी और बाकी आर्मी की फैमिलीज को जितना सपोर्ट दिया जा रहा है इट इज़ सो अमेजिंग। सो आई एम वेरी लकी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस अवार्ड्स। इसलिए तो दाढ़ी उगाई हुई है, अभी मैं जा रहा हूँ शूटिंग के लिए आश्रम सीजन टू के लिए और बस ये कहना चाहता हूँ कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि इतना प्यार मिलेगा आश्रम के लिए मुझे और ये अवार्ड्स जो मिल रहे हैं वो सब आश्रम की वजह से हैं। तो मैं थैंक यू कहना चाहूँगा प्रकाश जी को और MX प्लेयर को कि उनकी वजह से मुझे ये रोल मिला और लोगों को बहुत पसंद आया। जप नाम थैंक यू। हिंदी में कि इंग्लिश में? सो कॉन्ग्रेचुलेशन, आज आपको अवार्ड मिला है, कुछ कहना चाहेंगे आप? एंड 27 लायंस गोल्ड अवार्ड है, सो व्हाट वुड यू से अबाउट दिस जर्नी एंड क्या कहना चाहेंगे आज के शाम के बारे में? आई एम थैंकफुल कि लायंस गोल्ड अवार्ड बहुत ही प्रेस्टिजियस अवार्ड है और मुझे थर्ड टाइम ये अवार्ड मिल रहा है एंड इस साल मिला है फॉर स्टाइल डीवा ऑफ द ईयर। सो थैंक यू लायंस गोल्ड अवार्ड एंड स्पेशली हमारे रिस्पेक्टेबल गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र जी ने, महाराष्ट्र ने हमें ये अवार्ड दिया है, तो इट्स यू फील रियली प्रिविलेज and thank you. I would like to thank all my fans, all my well-wishers, and thank you to the committee behind the Lions Gold Award for giving me this. मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारे हम सुरक्षित है, हमारा देश सुरक्षित है बिकॉज इतने स्ट्रॉन्ग नौजवान हमारे देश की रक्षा करते हैं जो कि आर्मी फैमिली से आते हैं। सो आई वुड लाइक टू से थैंक यू टू देम। हमें मौका नहीं मिलता कि हम उनका शुक्रगुजार हुएं, बट आई थिंक दिस इज़ अ ग्रेट प्लेटफॉर्म क्योंकि यहाँ पर आर्मी फैमिलीज़ को भी सपोर्ट किया जा रहा है, इतने सारे आर्मी की तरफ से सब नौजवान आए हुए हैं। सो इट्स माय प्लेजर मीटिंग देम एंड यू नो इट गिव्स यू सो मच ऑफ स्ट्रेंथ कि इतनी मेहनत वो करते हैं हम सब के लिए ताकि हम सब सिविलियंस सुरक्षित रह सकें। सो थैंक यू। सो शूटिंग हमने सत्यमेव जयते 2 की ख़त्म कर ली, अभी पोस्ट चल रहा है। आई थिंक जब एक बार पोस्ट ख़त्म हो जाएगा होपफुली तब तक थिएटर्स भी रिवाइव बैक हो जाएंगे, सो वील बी कमिंग देन एंड आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट इट। थैंक यू। मैं बहुत बहुत खुश हूँ। एक्चुअली सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की है कि अवार्ड तो मिल ही जाते हैं लेकिन राजभवन में आके गवर्नर जी के हाथ से अवार्ड लेना, दैट इज़ अ मोमेंट ऑफ प्राइड। एंड आई मीन ये एक प्रोत्साहन है कि जो हम कर रहे हैं, जो मैं कर रही हूँ वो अच्छा कर रही हूँ और इस रास्ते में और भी अच्छा मैं करूँगी। तो you know there's a recognition and such a huge recognition, I am just loving it. और मैं अपने आप को बहुत खुशनसीब इस बात के समझ रही हूँ कि गवर्नर जी का जो स्पीच सुनने को मिला दैट वॉज आउटस्टैंडिंग। एक्चुअली मुझे भी ऐसा ही लगता है कि हम देश के लिए हम लोग बहुत एंटरटेनमेंट की तरफ से योगदान करते हैं लेकिन इस एंटरटेनमेंट के रास्ते से अगर हम देश के लिए थोड़ा सा भी कर दें, आई थिंक दैट इज़ कॉल्ड देशभक्ति इन अनादर वे। सो अलग से आर्मियों के प्रति
यू नो वो फीलिंग जगाने की ज़रूरत नहीं है. एज अ हिंदुस्तानी आई थिंक बचपन से ही ये होता है हर एक के मन में. प्लस माय हस्बैंड बिलोंग्स टू अ आर्मी फैमिली, तो इसीलिए वहाँ पे जो भी आज बात हो रही थी कहीं ना कहीं मेरे दिल दिमाग में रेजोनेट हो रहा था. एंड आई एम सो ग्लैड आई एम हियर टुडे. थैंक यू. सारा जवाब मैंने स्टार्ट टू एंड सब दे दिया था कि बीच में कुछ पूछ. वेल सबसे खुशी की बात यह है कि बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं टीवी में, फिल्मों में, लेकिन सबसे ज़्यादा बड़ी बात होती है कि जब आप देशभक्ति करते हो और देश के लिए कुछ करते हो, उसके लिए अगर अवार्ड मिले तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है. और मैं हमेशा मानता हूँ कि देश प्रेम प्रथम और देश प्रेम हमेशा. वेल मैं ये अवार्ड एक्चुअली अपनी पूरी टीम को देना चाहता हूँ. और मुझे ऐसा लगता है कि अगर मेरी टीम ना होती तो शायद मैं इतना लोगों तक पहुँच नहीं पाता. और जितने भी लोग इस पेंडेमिक में जिस तरीके से हमें मेरी टीम ने मदद की और जिस तरीके से हम लोगों तक पहुँच पाए वो तो बहुत बड़ी बात है. और साथ में जितने भी लोग थे जिस तरीके से एक साथ मिल के लोगों ने काम किया वो भी बहुत बड़ी बात थी. आज गवर्नर सर से पहली बार मुलाकात हुई यहाँ पे और उन्होंने जो देशभक्ति के बारे में बताया वो बहुत ही दिल को छू गया. और जो उनकी वो बात थी कि हम हमेशा अपने अपने भगवान की पूजा करते, चाहे वो भगवान हो, अल्लाह हो, लेकिन हमें अपनी भारत माता का भी उतना ही प्रेम हमें करना चाहिए. तो ये सारे इस सब के बारे में जैसे मैंने जाना तो मुझे लगा कि यस, बिल्कुल हमें अपनी भारत माता को हमेशा प्रथम रखना चाहिए. थैंक यू. पिछले 27 साल से जो लायंस क्लब ऑफ सोल जो अपने लगन से, मेहनत से और एक बड़ी ईमानदारी से काम कर रही है और ऐसे ऐसी शख्सियतों को चुन के हमारे सामने ला रही है जिन्होंने अपनी पूरी जीवन समाज की सेवा में अर्पण की है, मैं लायंस क्लब ऑफ द सोल को रियल सैल्यूट करता हूँ. सिलेक्शन करना भी एक बहुत ही कठिन काम है. ऐसे लोगों को लाना है जिन्होंने सही माना में नाम के लिए नहीं, सिर्फ देश के लिए, समाज के लिए काम किया है. तो राजू मनवानी और उनकी पूरी टीम को मैं मुबारकबाद देता हूं. और वही अगर यही गवर्नर हाउस में ये प्रोग्राम हुआ है तो उससे चार चांद और लग गए, क्योंकि गवर्नर साहब भी चाहते हैं कि समाज के अंदर ऐसी शख्सियतों को हम रिकॉग्नाइज करें जो देश और समाज के लिए अपना कार्य करते हैं. थैंक यू वेरी मच. थैंक्स टू लाइन्स सोल अवार्ड और स्पेशली आई वॉन्ट टू मैंशन डॉक्टर राजू मनवानी जी. मैं उनको पूरा साल देखता हूँ, न केवल आज का दिन. 365 दिन उनकी जो पूरा योगदान रहता है समाज कार्यों में, समाज सेवा के कार्यों में, मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ. और ये अवार्ड मैं डेडिकेट करता हूँ डॉक्टर राम जवारानी जी को, जिनके सहयोग से ये कोविड का टाइम हम लोगों ने बहुत अच्छे से आर्टिस्ट के लिए रहा. थैंक यू सो मच. थैंक्स टू माई फैमिली. थैंक्स यू लाइन्स गोल्ड. थैंक यू. थैंक यू लायंस गोल्ड अवार्ड्स एंड थैंक यू राजू मनवानी सर, जिन्होंने इतना सुंदर, इतना खूबसूरत अवार्ड फंक्शन यहाँ पे रखा हुआ है. और मैं खुश हूँ, अपनी सिंधी लैंग्वेज को प्रमोट करता हूँ, समाज में रिकॉग्नाइज किया जाता हूँ. तो थैंक यू सो मच. थैंक यू ऑल. लव यू. थैंक यू सो मच. आई फील एक्सट्रीमली प्रिविलेज्ड टू रिसीव दिस award with the presence of the governor of Maharashtra. It's truly something that I will always cherish. So thank you so much for honoring me with this because of my performance in Harfan Mola with the wonderful Amir Khan. I feel extremely humbled and blessed and privileged. So thank you. Thank you.
So thank you so much, Lions Club and Raju Uncle, on behalf of my dad. It's a great honor to be here collecting the award at Raj Bhavan. Thank you so much. Oh, it didn't? Okay. Yeah, thank you. Thank you so much. Vividi. One more. Thank you very much. Everyone, please pass behind and take your seat, therefore your names are not. Please, everyone. माननीय गवर्नर, अब प्रदूषण चल रहा है और गणपति बाबा के दिन आ रहे हैं, तो सारी ड्रेसेस एक साथ हो रही है। ये छोटा सा टोकन ऑफ लव हमारे लता जी दुबई से आए हैं, बहुत प्यार से ये तोहफा लाए हैं। मुस्कुराते बहुत बहुत खास है जो आज मंच पर है, हमें देखने का मौका मिला है। 27th Lions Board Award, 27 साल से जो Lions Club of Seoul मुंबई ने ये शुरू किया, 6 साल पहले हम लोगों ने लाइन डॉक्टर कर्नल अशोक चोपड़ा, जो हमारे क्लब के बहुत अच्छे मेंबर थे, अडॉप्ट करना शुरू किया। हर फैमिली पे 1 लाख रुपए का चेक, ट्रॉफी, मेडल, और अगर इनके घर में कोई भी एजुकेशन का, मेडिकल का, या सर्विस या नौकरी के लिए वी लाइन्स आर ऑलवेज देयर। अगर हमें कोई ऐसी, कर्नल साहब मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, कर्नल चौहान साहब का भी मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि हर साल हमें ये अपॉर्चुनिटी देते हैं कि हम आपकी फैमिलीज को सर्व कर पाते हैं। गवर्नर सर, नॉट ओनली यू, आपके साथ साथ चाहे अमिंदर जी हैं, चाहे आपके पूरे स्टाफ हैं, कभी हमें फील नहीं होने देते कि हम राजभवन में या अपने घर में हैं। इसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। सुहागा कि कल हमारे आदरणीय इंद्रेश भाई साहब भी वहाँ पे पहुँच गए और आज मौका मिला कि दोनों दोस्तों को हम लोगों ने साथ में बिठाया, आज बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ। मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, सबसे पहले हम आर्मी फैमिलीज को पूरा डेडिकेशन और उनको अवार्ड देंगे। विल प्रे फॉर देम, दे शुड गेट हिम्मत लेकर के आज जो ऑर्डर के ऊपर उन्होंने अपनी लाइफ सेक्रीफाई की है। गवर्नर सर,
लेह लद्दाख में इंद्रेश भाई साहब जब हम लोग लेह लद्दाख के अभी उसमें गए थे कई फैमिली को जाकर के वो 1, 2, 3, 4 लाख रुपए की फैमिली को देकर के वहाँ पे भी इंद्रेश भाई साहब ने उनको संबोधन किया लेह लद्दाख में भी और ये प्रोग्राम हम यहाँ भी कंटिन्यू करते रहेंगे कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट ईयर अगर करण साहब के अलावा 5 ही जगह अगर 10 फैमिली ये हम सबके लिए लाइफ रिमेम्बरिंग मोमेंट है तो आप मास्क निकाल के आ सकते हैं मैम हम बच्चों की शादी और ऑफ कोर्स इन्हें जो भी जरूरत हो नौकरी की वो सब देखभाल इन फैमिलीज की हमारी ऑर्गेनाइजेशन करती है तो मैं जो पल्मोनरी एडिमा हाई एल्टीट्यूड जो हाई एल्टीट्यूड में रहने से होती है तो हमें बहुत गर्व है मैम आप पर और आपकी पूरी फैमिली पर फैमिलीज बट 17 साल इन्होंने सर्विस दी बिकॉज ये हमेशा हमारे दिलों में भी जिंदा रहते हैं और हमेशा जिंदा रहेंगे बिकॉज इन्हीं की वजह से आज हमारा भारत देश जो भी है इन्हीं की वजह के है हम इन्वाइट करना चाहेंगे सुप्रिया मंगला कुलेकर जी और संगीता मैम हम आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे टू काइंडली प्रेजेंट द चेक गौरव मित्तल जी मैं प्लीज आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी हमारे साथ यहाँ पर जो लेट हुए हैं बच्चे मैं मंच पर प्लीज इनवाइट करना चाहूंगी आदरणीय सुनीता प्रकाश हड़के मैम प्लीज आपको हम इनवाइट करना चाहेंगे आपके घर में सभी बहुत ब्रेव हैं और आप भी बहुत शक्ति रखती हैं मैम हमारे देश में ज्यादा से ज्यादातर लोग आप ही का संगीत और ब्यूटीफुल जो आप डिवोशनल सॉन्ग्स गाते हैं सुनते हैं और आप ही की वजह से हमारा कनेक्शन होता है विद डिवाइन लव प्रेजेंटिंग द लायंस फेवरेट King of Melody. And ladies and gentlemen, can we please invite Padma Shri, one and only Kumar Sanu Ji. Tonight's stage is King of Melody. कि हमारी आंखें भी blink होना बंद करती है वैसे जब हम देखते हैं तो हो जाता है लेकिन इनकी आवाज सुनके ladies and gentlemen presenting Lion's favorite King of Melody, Padma Shri Kumar Sanu Ji. वैसे एक बार गाना था बहुत खूबसूरत तेरी अदाओं पे मरता हूँ तुझे मैं लव करता हूँ पर मैं उनसे कहना चाहूंगी आपको हम बेहद लव करते हैं इतना चाहते हैं और आश्रम में आपको देखने के बाद बॉबी रियोल जी मैं क्या कहूँ मे बी प्लीज वेलकम लायंस बेस्ट ओटीटी एक्टर लेट्स गिव इट अप फॉर द फैमिली ऑफ लेजेंड्स ही बिलोंग्स टू द फैमिली ऑफ लेजेंड्स हमें बहुत गर्व है और सच में हम सबको आप पर बहुत बहुत प्यार हो गया है लेडीज एंड जेंटलमैन मिस्टर बॉबी रियोल Lions Best Actor OTT Web Series. हमारे Lions के Style Dino of the Year हैं. जब वो आते हैं, enter होते हैं, तो सारी नजरें उन पर होती हैं. May we please continue the applauses for a lovely lady, Miss Divya Khosla, जिन्हें year after year और पिया की तो इन्हें याद वैसे आती है, लेकिन हमें आपकी याद आती हैं. Let's give it up for the Lions Style Dino of the Year, Divya Khosla ma'am. बहुत खूबसूरत लग रही हैं आप मैम दिव्या मैम एज ऑलवेज प्रेजेंटिंग अलायंस स्टाइल डीवा ऑफ द ईयर दोस्तों फिटनेस की बात बहुत हुई है लगातार 2 सालों से प्रेजेंटिंग लाइंस फिटनेस एंथुसियास्ट ऑफ द ईयर 2020-2021 बिलोंगिंग टू द फैमिली ऑफ द लेजेंड्स लेट्स गिव इट अप फॉर द वेरी स्टनिंग कृष्णा श्रॉफ आपके कांग्रेचुलेशंस टू कृष्णा श्रॉफ जैकी सर की बेटी हैं ऑनरेबल गवर्नर और टाइगर श्रॉफ की बहन भी हैं और इन्होंने अपना इतना नाम कमाया है कि न सिर्फ देश में हमारी इंटरनेशनल फिटनेस आइकॉन हैं बहुत बहुत बधाई हो आपको द वेरी लवली लेडी कृष्णा श्रॉफ जी प्रेजेंटिंग लायंस बेस्ट डांस परफॉर्मर ऑफ द ईयर लेट्स गिव इट अप फॉर द वेरी सेंसुअस एली अब्राम तहे दिल से आपका स्वागत है एली मतलब अब तो बिल्कुल मेरी नजरें नहीं हट रही हैं आप सबसे प्लीज एली हम आपको इनवाइट करना चाहेंगे प्रेजेंटिंग द लायंस बेस्ट डांस परफॉर्मेंस ऑन द ईयर आसिम ईयर एट द अटमोस्ट प्रेस्टीजियस 27th सोल लायंस गोल्ड अवार्ड्स 2021 प्रेजेंटिंग द लायंस आप ताली बजा सकते हैं एक्ट्रेस ओटीटी वेब सीरीज ग्रहण से हम
हम सबको तो शुभ मिला है. लेट्स गिव इट अप फॉर सोया हुसैन. बहुत ही खूबसूरत आपका परफॉर्मेंस भी है और आप भी हैं और बड़ा अच्छा लगता है हमें आपके ब्यूटीफुल सीरीज देखने में मजा आता है. सोया हुसैन जी हमारे अवार्डी हैं यहाँ पर. बहुत बहुत बधाई आपको. Ladies and gentlemen, presenting Lion's Selfless Act of Philanthropy. वैसे तो ये renowned actor हैं. Reality shows में इन्होंने हमें बहुत बहुत खुश किया. Let's give it up for Gurmeet Chaudhary ji. और for a change, मैं भी पहली बार सुन रही हूँ Gurmeet ji, क्योंकि आप इतना काम करते हैं philanthropy का, तो ये बहुत ही special award है. बहुत बहुत बधाई हो आपको. And Lion's social media influencer has to be one and only. मुझे नहीं पता ये husband wife क्या करते हैं घर में. Let's give it up for Nishant ji, we are truly delighted to have you here with us. हमारे साथ हैं
अलोक हलालका जी और निशांत भूसे जी जो लायंस बेस्ट ऑनलाइन एंटरटेनमेंट का अवार्ड जीते हैं। आइए दोस्तों हम प्रेजेंट करना चाहते हैं लायंस बेस्ट ग्लोबल पीआर एंड इवेंट कंपनी जो जाता है टू द लवली लेडी पिंक टुडे पावन चावला जो लीड करती हैं हमारे पीआर वर्ल्ड में भी रूल करती हैं आप और आज तो पिंक में सब कॉम्प्लीमेंट्स मिलने वाले हैं। इनका काम ही वैसे बात करता है दोस्तों और ऑनरेबल गवर्नर वैसे वो कभी भी तैयार नहीं आता है पहली बार उनको टाइम मिला है जो हमारी फालो चावला है हमारे साथ अलोक हलालका जी हैं जिनको बेस्ट प्रेसिडेंट का अवार्ड मिलता है इन्होंने बहुत मेहनत की है पिछले साल में और बहुत अलग तरीके का इनका जो ऑनररी वर्क था वॉलंटरी वर्क बहुत अलग तरीके का था और पारुल जी आज मैं आपको पहली बार देख रही हूँ बहुत बहुत बेस्ट पी आर हैं ऑनरेबल गवर्नर। Ladies and gentlemen, may we please invite our regional media journalist, जो जीते हैं Lions Best Regional Media Journalist Award, Kiran Jain ji. बहुत बहुत बधाई हो आपको. Kiran Jain ji, congratulations. दोस्तों, ये award जा रहा है to the pride of Sindhi community. और वो हमारे साथ हैं, VSSS 70 countries में हैं, श्री गोपाल साजनानी जी. आपका तहे दिल से स्वागत है, please आइए sir. श्री गोपाल साजनानी जी आइकॉन अवार्ड जो जाता है तो सहयोग फाउंडेशन के फाउंडर डॉक्टर राम जबरानी जी उनका तो नाम ही नाम है वहीं से शुरुआत होती है सबकी और हमें बहुत गर्व है आप पर 50 साल से जो की ऑर्गेनाइजेशन ने वॉलंटरी वर्क किया है और चाहे वो थैंक यू सर फॉर द ब्लेसिंग्स बहुत बहुत शुक्रिया गोपाल सर बहुत बहुत शुक्रिया आ जाइए राम सर प्लीज आ जाइए ये उनके वाइफ हैं मैम भी मेडल जरूर सर आपको जरूर मेडल पहनाएंगे मैम गोपाल सर मैम को मैं मेडल जरूर पहनाना आ जाइए डॉक्टर राम जबरानी सर हमारे द सिंधी आइकॉन ऑफ द ईयर अवार्ड दोस्तों मैं प्लीज कैसे ना चाहती हूँ डिम्पल जी से हमारे साथ यहाँ पर जुड़े फॉर द अवार्ड फॉर डॉक्टर पीतांबर पीटर दलवानी जो वॉरियर अवार्ड है सेना सिद्धि के थ्रू उन्होंने इतना खूबसूरत काम किया है मैं डिम्पल से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी हमारे साथ जुड़े उनकी बेटी आई है हमारे साथ आज जुड़े हैं द लवली लेडी कि सिर्फ उनसे रूबरू उन्हें जानना ही काफी होता है लता अवतानी जी जो नॉन स्टॉप इतने सालों से लगातार काम करती है और भारत देश और भारत देशवासियों के लिए इतना कुछ करती है दुबई में बैठे बैठे और लता जी तहे दिल से आपका स्वागत है आपको बहुत बहुत बधाई हो लेट्स गिव इट अप फॉर आवर वॉरियर लता अवतानी जी एक ही नाम ऐसा है जो वो खुद अनाउंस नहीं कर सकती है तो आई वुड लाइक टू अनाउंस द नेम ऑफ कैप्टन सिमरन आहूजा द इंटरनेशनल एंकर एंड सेलिब्रिटी मिस इंडिया 2013 सिमरन आहूजा Yeah.
कि बोलना बड़ा मुश्किल है, सबको प्रणाम नमस्कार, बस इतना ही कह सकता हूँ सर। बस जो काम कर सकता हूँ तो मैं कर देता हूँ, पसीना निकाल रहा है मेरा, बोलने में बहुत मुश्किल होता है। मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन, शांति का उन्नति का प्यार का चमन। मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन, शांति का उन्नति का प्यार का चमन। इसके वास्ते निसार है मेरा मन मेरा मन। ऐ वतन जाने मन जाने मन जाने मन। सर हमारे बीच में कर्नल साहब ए फॉनी साहब, मैं एंट्रेंस टू कैंडिस से फ्यू वर्ड्स फॉर दिस प्लीज बी ऑन द लाइन। देश प्रेम प्रथम और देश प्रेम सदैव,
जिस समाज के लिए क्वालिटी फ्रॉम चाइल्डहुड टू ओल्ड एज है, आइदर ए मेल और फीमेल, वो जिंदगी में हमेशा सक्सेस स्टोरी रखते हैं। इसलिए पेट्रियोटिज्म फर्स्ट एंड पेट्रियोटिज्म ऑलवेज। जिन्होंने बलिदान दिए हैं, अगर ये बलिदान नहीं होते तो मेरी और आपकी स्वतंत्रता, शिक्षा, रोजगार, विकास और ये वैभव सिर्फ गुलाम गुलाम गुलाम। इसलिए रानी झांसी ने कहा था, तिरंगे मारो देश बचाओ आज़ादी लाओ। तिलक ने कहा था, स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। सुभाष ने कहा था, खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। किसी ने ये नहीं कहा था कि रोटी कपड़ा मकान शिक्षा रोजगार देंगे। ये चीजें श्रम से कमाई जाती हैं, जिसको रोटी कपड़ा मकान शिक्षा रोजगार कहते हैं। पर स्वतंत्रता और सम्मान, इसका विषय हमेशा संघर्षपूर्ण रक्त से होता है। इसलिए सीमाओं पर जिन्होंने रक्त से अपना बलिदान दिया, वो तो स्वर्ग में गए ही हैं, पर मेरी और आपके सम्मान की और स्वतंत्रता की सिक्योरिटी वही है। इसलिए मैं एक अपील करूंगा आप सबसे कि जन जन में इस बात के संदेश को आज के इस महोत्सव से पहुंचाइए कि प्रतिदिन हर परिवार वह अपने घर में एक दिया इन बलिदानों के लिए जरूर जलाए और इनको प्रतिदिन नमन करे, ताकि खोया जन जमीनी ना आए, कभी स्वतंत्रता हमारी गुलामी में ना बदले। इट इज द बेस्ट। उनके लिए श्रद्धांजलि भी होगी, आदरांजलि भी होगी और शायद इससे बड़ा ऋण उतारने का रास्ता भी नहीं होगा। मैं जिनके परिवारों ने बलिदान दिए उनको नमन करता हूँ और इस विश्वास से कि उनके बलिदान ना व्यर्थ गए हैं ना जाएंगे। मैं भी हिमालय पर गया हुआ था तो मेरे से एक ने कहा, चीन कभी कभी चिल्लाता है हिमालय हमारा है, पाकिस्तान कभी कहता है पीओके के हमारा है, तो सरकार सरकार का काम करेगी, सेना सेना का काम करेगी, जनता ये भी कह सकती है कैलाश मानसरोवर पीओके के हमारा है, चीन पाकिस्तान इसे खाली करो खाली करो। भाई शुड नॉट वेट ये लाइफ मिशन। हम इसलिए नहीं जन्मे हैं और पढ़े लिखे और कलाकार हुए हैं कि हमने बाकी सब करना है और हमारे सामने हमारी भूमि भी चली जाए और सम्मान भी चला जाए। इसलिए ना जन्मे थे ना जन्मने की जरूरत है, हम जन्मे इसलिए हैं, भूमि भी रहेगी, सम्मान भी रहेगा, शिक्षा और रोजगार मिलेगा। कला यह आत्मा का श्रृंगार है। जिस देश की कला में जीवन मूल्य होते हैं वहाँ का समाज सभ्य होता है और वह दुनिया के अंदर विश्व गुरु के रूप में होता है। इसलिए कला मानव की मानवता का श्रृंगार है। आज उन कलाकारों का सम्मान करते हुए लग ये रहा था कि हम उस भारत का सम्मान कर रहे हैं जो अब सोनू साहब आए, उन्होंने तो फिल्म की लाइन में गा ही दिया। बस इसी को गाना, इसी को जीना, यही अंतिम यात्रा है, यही जन्म की यात्रा है और इसको जीना चाहिए, बहुत आवश्यक है। मैं कहानी के साथ अपनी बात को समाप्त कर लेता हूँ। बचपन में हम सब ने 10-10-20 बार उस कहानी को सुना है, अब बुजुर्ग हो गए हैं तो आप भी सुना देते होंगे। चार पंक्तियों की कहानी है, पहली पंक्ति बोलूंगा, दूसरी तीसरी चौथी आप सबको स्मरण हो जाएगी। एक था राजा, एक थी, दोनों मर गए। और कितनी बार सुनी है मैंने, 1970 में पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज टेक्निकल यूनिवर्सिटी से मैकेनिकल इंजीनियरिंग पास आउट किया, तो मैं 10 साल के बाद घर गया हुआ था गाँव। मैंने बुजुर्गों से पूछा, आप भी इसको इतना सुनाते आ रहे हैं और फिर ही सुनाना शुरू कर दिया है, इसका रहस्य क्या इस कहानी का? तो भाई और बहनों, इसमें बाइबल भी है, कुरान पाक भी है, आत्म भी है, त्रिपिटक भी है, श्री गुरु ग्रंथ साहब भी है, गीता भी है,
दुनिया का सब ज्ञान योग कर्म योग और भक्ति योग इन चार पंक्तियों में। बुजुर्ग कहते हैं बेटा धन से धनवान हो सकता है, विद्या से विद्यावान हो सकता है, पद से तो बहुत सम्मानित हो सकता है, शक्ति से तेरे बात को सम्मानने वाले हो सकते हैं। और ये चारों चीजें किस में होती है? एक राजा में और रानी में होती है। तो राजा हो सकता है और रानी हो सकता है, पर जिस दिन तेरी कहानी खत्म होगी उस दिन फुल स्टॉप लगेगा, कोई दुनिया में याद नहीं करेगा। धन पद शक्ति और विद्या आदमी को सम्मान दे सकती है पर पुण्य नहीं दे सकती। अगले जन्म का फैसला सम्मान से नहीं होगा, पुण्य से होगा। और सत्कर्म होंगे तो तेरी कहानी चलेगी, सत्कर्म नहीं होंगे तो राजा रानी की कहानी की तरह तेरी कहानी भी खत्म। तो राजा रानी बन, इसमें इतराज नहीं है, पर धन का दान कर, विद्या को बांट, अपने पद से वेलफेयर कर और अपनी शक्ति से नारी का और गरीब दुखी पीड़ित का रक्षण कर, तो तेरी कहानी चलेगी। नहीं तो इतने राजा रानियां हुए हैं दुनिया के अंदर और अपने अगल बगल में, किसने किसको याद किया, सबकी कहानी खत्म हो गई। इस चार पंक्तियों का सार मुझे जीवन में तब पहली बार समझ में आया, व्हाट आर दिस लिटिल स्टोरीज। एक था राजा, एक थी रानी, दोनों मर गए। मेरी और आपकी कहानी खत्म ना हो, मेरी और आपकी कहानी चलती रहे, ये सम्मान मुझे और आपको इसी बात को सदा स्मरण करेगा। जिन्होंने बलिदान दिए उनकी कहानी चल पड़ी है, परंतु जिन्होंने सम्मान पाया है और बदले में सत्कर्म नहीं किया तो उनकी कहानी कभी भी रुक जाएगी। तो मैं इस सुंदर कार्यक्रम के समय में यही कहूँगा कि मेरी और आपकी कहानी भी सदा चलती रहे, चलती रहे, चलती रहे, शताब्दी चले, शताब्दी चले, युगों चले, इसकी शुभकामना करता हूँ। और मुझे पूरा विश्वास है भारत कभी विश्व गुरु था, दुनिया में कहीं नहीं लिखा कि हम फिर से नहीं हो सकते, आज नहीं है ये भी पक्का है। और इसलिए अंत की पंक्ति कह रहा हूँ, मजहब के नाम पर दंगे नहीं हो, धर्मांतरण नहीं हो, धर्मांधता नहीं हो, लव जिहाद नहीं हो, अपने अपने धर्म पर चलो, प्रत्येक के धर्म का सम्मान करो ताकि धर्मों में मोहब्बत वाला हिंदुस्तान बने, जातियों में छुआछूत नहीं हो, सब जातियां ईश्वर ने दी हैं, इसलिए सब जाति का सम्मान और सब हम एक हैं, इसलिए छुआछूत मुक्त भारत का जन्म हो, नारी का शोषण नहीं हो। सब धर्मों में कहा है जहाँ नारी का सम्मान है इंसान फरिश्ता हो जाता है, जहाँ नारी पर जुल्म है वहाँ इंसान शैतान हो जाता है। इसलिए नारी के सम्मान वाला भारत हो, प्रदूषण वाला भारत नहीं, पर्यावरण वाला भारत, पेड़ लगाने वाला, जल बचाने वाला, प्लास्टिक से बचकर रहने वाला और गंदगी ना करने वाला। मैं कहा करता हूँ सफाई करो ना करो, तय कर लो गंदा नहीं करेंगे तो स्वच्छ अपना हो जाएगा। और चौथी पांचवी बात कहूँगा, जो गरीब है, दुखी है, पीड़ित है, कमजोर है, असहाय है, निर्बल है, सब उसकी मदद के लिए आगे बढ़े ताकि हमारा देश ऐसे असहाय, निर्बल, गरीब, दिव्यांग और अनपढ़ों का नहीं, एक फूलता फूलता देश हो। हम सजे देश को सजाएं और दुनिया को बनाएं। इन्हीं शब्दों के साथ जय हिंद, जय भारत। सब लोग लेफ्ट में जाएंगे, मेहमानों के साथ हम लोग नाश्ता पानी करेंगे, प्लीज उसके बिना कोई नहीं जाए। प्लीज गिव अ वेरी बिग हैंड टू ऑनरेबल कॉर्नर सर, भगत सिंह जी कौशल सर, ओवर टू यू सर। जाओ
27th असेवल लायंस गोल्ड अवार्ड के आज के इस फेलिसिटेशन के शुभ अवसर पर हमारे इन्होंने सारा जीवन समाज के लिए लगा रखा है, अभी बता रहे थे कि कितनी ऊंची शिक्षा प्राप्त की है, एक दिन भी नौकरी नहीं की, एक दिन भी घर में देखा बाहर नहीं देखा, लगातार लगातार भारत माता की सेवा में उनका जीवन जा रहा है ऐसे। और अब तो समाज को जोड़ने के लिए सभी धर्मों में कैसा एक एकजुटता है, हम कैसे साथ संक्षिप्त उन्होंने अपनी बात की, ऐसे समाज के लिए समर्पित हमारे आदरणीय इंद्रेश जी भाई, रोहित बरोडिया जी और डॉक्टर राजू नरवाड़ी हंसते रहते हैं, मुस्कराते रहते हैं और हमारे इस हॉल में राजभवन में कोई न कोई कार्यक्रम कराते रहते हैं, सिमरन को बुलाते हैं, शुरू में अंग्रेजी बोलती है। मैं जब यहाँ आता हूँ मैंने कहा मैं कहता हूँ भाई कांट यू स्पीक हिंदी, ये बेचारी मजबूरी में हिंदी बोलती, पहले तो ये बताया कि हिंदी मजबूरी में होनी चाहिए या स्वभाव तो होनी चाहिए। वैसे हमारी सिमरन द्वारा उपस्थित सभी हमारे जितने कभी सभी हमारे अध्यापकों आप सब लोग इतने प्रसिद्ध और चर्चित और लोकप्रिय नेता हैं, अभिनेता हैं, गायक हैं और क्या है क्या क्या है मैं तो बोल भी नहीं सकता ऐसे है। ऐसे आप जो आज सबको जिनको सम्मानित किया है ऐसे सभी हमारे कलाकार और विशेष करके हमारे मनवानी साहब ने पहले भी और आज भी हमारे जो शहीद सैनिक हैं उनके परिवारों को सम्मानित किया है, ऐसे परिवार के सभी मेरी मातृ शक्ति आप सब यहाँ पर उपस्थित भाई और बहन, मुझे आप सब लोगों को अभिनंदन करते हुए बहुत प्रसन्नता होती है। आप विविध क्षेत्रों में काम करते हैं, कोई कला के क्षेत्र में, कोई संगीत के क्षेत्र में, कोई व्यापार के क्षेत्र में, कोई किसी क्षेत्र में, लेकिन सब क्षेत्रों में काम करते हुए हम लगता होगा कि हमने अपनी बड़ी कोठी बना ली, लगता होगा कि हमने इतना नाम करवा लिया, लेकिन कुल मिलाकर के जब हम काम करते हैं, अच्छा काम करते हैं किसी भी क्षेत्र में, किसी भी फील्ड में, आप इसरो में चले जाइए, चंद्रयान में चले जाइए, आप किसी और क्षेत्र में आप चले जाइए, आप सेना में चले जाइए, आप कला में चले जाइए, आप सिनेमा में चले जाइए, किसी भी क्षेत्र में, तो हम ये मन में और देता किसी न किसी रूप में हम इस देश के प्रति अपना योगदान देते हैं। इस हॉल के अंदर कोरोना काल में, भयंकर कोरोना काल में जब लोगों से मिलना कठिन होता था तो मैं लोगों से मिलता था, ऐसे जैसे कार्यक्रम हो रहा है जानते हैं राजू साहब, ऐसे 500 कार्यक्रम इस कार्यक्रम इस हॉल में पिछले 1.5 साल में हो गए हैं। लोग आते हैं, सम्मान करते हैं, वे जिन्होंने समाज के लिए काम किया, जिन्होंने माइग्रेशन के लोगों के लिए काम किया, जिन्होंने कोरोना काल में अद्भुत काम किया, और एक अस्पताल के स्वच्छक से लेकर के और स्वास्थ्य विभाग के डायरेक्टर तक हो, एक सिपाही से लेकर के स्वास्थ्य विभाग के कमिश्नर तक हो, अनेक लोगों को यहाँ पर विभिन्न संगठनों ने सम्मानित किया। और मुझे ऐसा लगता है कभी कभी लोग कहते हैं कि देश में देशभक्ति नहीं है, अभी पूरी बात आपको संक्षिप्त हमारे सुंदर शब्दों में इंद्रेश जी बता देते हैं कि देशभक्ति नहीं है, पर मुझे ऐसा लगता है कि केवल आपके गाते समय देशभक्त नहीं होती सामने जी, गाते समय तो और जग जाती है और आगे बढ़ती है, लेकिन अंतःकरण में हम सब लोगों के अंदर कहीं ना कहीं देशभक्ति का भाव होता है। और उस देशभक्ति का भाव इस देश के अंदर मैंने देखा है कि जब जब संकट काल आता है, जब तक डिजास्टर्स आते हैं, कैलेमिटीज आते हैं, आपने देखा होगा कि उस समय देश का हर व्यक्ति जग जाता है। यही है, कोई आप लोग कल्पना नहीं करेंगे, मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे रहते हैं जो शायद जेल बट गहरा सकते हैं, यानी जेल में रहते हैं कम समय, पर कोई संकट के समय वो पैरोल में बाहर है या किसी कारण से बाहर है तो वो सेवा में सबसे आगे आते हैं। ये भाव वास्तव में दुनिया के लोगों ने समझा ही,
के सब जो है इसको जीते रहे, लेकिन कुल मिलाकर के जो अंदर का भाव है, ये भाव हमको अभी पुण्य की बात हमारे इंद्रिय जी कहते थे, ये पुण्य का भाव आप कितना ही करिए, आप एकदम पाश्चात्य संस्कृति में चले जाइए, नाचते रहिए, गाते रहिए, उन्हीं की तरह से कपड़ा पहने, उन्हीं से खाना खाए, कुछ भी करिए, लेकिन कहीं ना कहीं आपके अंदर एक भाव मैं देखता हूँ। ऐसा समय आता है जब आपके अंदर वो भाव जागृत होता है कि भाई ये मेरा देश है, ये मेरी संस्कृति है, ये मेरी भारत माता है, या आप कुछ भी करिए, कहीं ना कहीं आपको उसका एहसास होता है। जैसे मैं नेपाल के प्रधानमंत्री कम्युनिस्ट थे, अभी है अब तो उससे बदल गया, अभी मैं उनसे बात कर रहा था एक बार, मैंने कहा भाई आप तो कम्युनिस्ट है, वो आप तो भगवान को मानते ही नहीं होंगे, वो भी अथिस्ट है, तो बोला रे कोश्यारी साहब जब हवाई जहाज यूं करता है ना कि मैंने सारे यूनिवर्सिटीज में अरे अपनी बड़ी कंडक्टर ने इंग्लिश जैसे
गवर्नर थोड़ा सा अंग्रेजी भी जानते हो, सब अंग्रेजी किसान जानते हैं, मैंने कहा मराठी भी जानते हो क्या? और तो मेरे वो कुलगुरु भाई साहब अंग्रेजी भाषा, अरे भाई अंग्रेजी अच्छी से अच्छी सीखो ना अंग्रेजी में, यहाँ अगर विदेशी आते इतना अंग्रेजी नहीं बोलोगा, हिंदी बोलोगा उनसे क्या, मराठी बोलोगा क्या? वेट आप आइए चाचा। यही चले, थैंक यू।